आइए दोस्तों, पंकज आयुर्वेदा टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आप लोगों को लिए ऐसा औषधि लाए हैं जो उसका गुण बहुत ही मात्रा में बहुत ही उपयोगी होता है और उसके गुण के बारे में बोले तो बहुत ही कारीगर साबित हुआ है। उसको तंत्र विद्या, मंत्र और माला बनता है। इसे लिए हम अगले वीडियो में धन के बारे में बताएंगे आपको। खैर, इस वीडियो में हम आपको थंबनेल में खांसी के बारे में बताए हैं, इसलिए हम आपको उस पौधा के बारे की ओर लेके जाते हैं। चलिए, खांसी के से रिलेटेड वीडियो हम आपको देते हैं। तो आइए दोस्तों, इसका नाम है गुंजा, हम लोग कूज भी कहते हैं। तो इसके पत्ते कुछ इस प्रकार होते हैं। एक तो जंगल झाड़ी में होता है, इसीलिए शायद कोई काट दिया है और पूरा ख़त्म हो गया। इसके पत्ते एक खिंचा पत्ता होगा। इसका पत्ते थोड़ा सा खा लो, आपका पुराना खांसी ठीक हो जाएगा। इसलिए आपको इसे कहीं भी मिले तो इसे देख लो और जान लो। इसका नाम गुंजा कहते हैं, कहीं कहीं में इसे कूच कहते हैं। इसलिए ये औषधि कहीं भी मिल जाए तो आप उठा के लेके आए और इसे बढ़िया से रखें। इसका बहुत ही फ़ायदा है, बहुत ही यूज है। इसलिए हम दूसरे वीडियो में आपको इसके भरपूर फ़ायदे के बारे में और भी जनाएंगे। और खांसी के बारे में सिर्फ इसका पत्ता लेकर और चबाकर खाना है। और इसका पत्ते का स्वाद बोले तो बहुत ही मीठापन है। इसको ऐसा खाने से मीठा महसूस होता है। इसलिए आप इसे यूज करें और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को मोटिवेशन बढ़ाएं। जैसे जैसे हमें आप लोगों का खुशी बढ़ेगा, आप लोगों को ठीक होगा, उसी तरह मेरा मन और भी वीडियो बनाने का मन करेगा। इसलिए आप लोग हमें फॉलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।